वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं बहुत ही बढ़िया हूँ और आज फाइनली हम करवा रहे हैं अपनी सेकंड सर्विस ऑल न्यू हिमालयन की। 5000 थोड़ी सी क्रॉस हो चुकी है, 5100 के आसपास चल चुकी है बाइक और आज है टाइम फॉर द सेकंड सर्विस। सेकंड सर्विस में क्या क्या होता है, कितना बिल आता है, जो भी होता है आप लोगों को साथ लेके चल रहे हैं। हम जा रहे हैं कहाँ, राधे गोविंदा ओखला फेज 2 और वहां पे चल के सेकंड सर्विस करवाते हैं। फर्स्ट सर्विस मैंने जल्दी में कराई और उसका वीडियो भी नहीं बना पाया यार, आई एम रियली वेरी सॉरी। मगर मैंने सोचा सेकंड सर्विस मेन रहती है तो इसमें जो कुछ भी चीजें होंगी सारी आप लोगों से डिस्कस करते हैं। तो सुबह के बज रहे हैं भाई 9, गर्मी चढ़ चुकी है एकदम ऊपर, जल्दी से निकलते हैं। आइए सीधा एक्सप्रेसवे से वीडियो मैंने स्टार्ट करा और 9:05 हो रहा है टाइम। कोशिश रहेगी कि 9:30 बजे तक ओखला पहुंच जाऊँ। ओखला बहुत ज़्यादा दूर नहीं है मेरे घर से, वैसे मेरे घर से सब कुछ दूर है मतलब पास से पास चीज़ भी 25 किलोमीटर पड़ती है। तो कोशिश ये रहेगी कि जल्दी से पहुंच जाऊँ। थोड़ा सा ट्रैफिक कम है मगर भाई साहब अभी कालिंदी कुंज फ्लाईओवर आएगा, वहाँ पे जो भयंकर ट्रैफिक हो गया ना, अगर तो जितना मैं यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ ना कवर अप करने की, वहाँ पे सारा मामला डूब जाएगा। और सेकंड सर्विस है आज थोड़ा सा एक्साइटेड हूँ क्योंकि आज मुझे पता है कि आज थोड़ा कुछ होना है बाइक में। मतलब एज सच मेरी बाइक में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर हाँ सेकंड सर्विस में ये रहता है कि हाँ 5000 किलोमीटर्स पे होती है, क्योंकि पहली होती है 500 पे, उस पर हार्डली कुछ होता है। तो आज बाकी सारी चीज़ें चेकअप वगैरह कराएंगे और सारी चीज़ें आपको दिखाता हूँ और चलते हैं जल्दी से। अभी गर्मी खैर इतनी ज़्यादा नहीं हुई है मगर टाइम के साथ साथ अभी टेम्परेचर बढ़ता रहेगा। तो चलिए भाई साहब कवर करते हैं रास्ता जल्दी से एक्सप्रेसवे पे हम लोग। हम पहुंच गए हैं कालिंदी कुंज फ्लाईओवर पे और यहाँ पे लास्ट टाइम ना बहुत तगड़ा जाम था, आगे भी जाम है। मैं बहुत जल्दी सेलिब्रेशन मना लिया मैंने, लगता है इस साइड लेन में लेते हैं क्योंकि साइड लेन होता है बाइक के लिए, ये चलता रहता है। मगर यार आजकल गाड़ी वाले भी साइड लेन में चलाने लगे हैं। ओहो, ये भैया ने करा एडवेंचर ख़त्म। वैसे ये काम तो हमें करना चाहिए मगर कोई बात नहीं, जितना सीधा सीधा चलो उतना सही है। ओके, थोड़ा सा ये पिछली बार ये पूरा पीछे तक था, आज तो चलो बोर्ड दिख रहा है। पिछली बार तो बोर्ड भी नहीं दिख रहा था दूर से। एक बार मैंने ऐसे फुटपाथ पे गाड़ी चला दी थी, अब उधर आगे मेरे को ट्रैफिक वाले ने रोक लिया। बोला, उस टाइम में मैं वीडियो वगैरह नहीं बनाता था, बोल रहा है यार एक बार बताओ आप पढ़े लिखे लग रहे हो, ये की जगह क्या चलाने के लिए है। उस टाइम मैं मेरे ख्याल से ऐसे था 12th वगैरह पास करी थी मैंने, तब इतना टाइम हो गया उस बात को। तब से लेके अब तक भाई ये काम आज तक नहीं करा, क्योंकि यार थोड़ा ना इंसल्टिंग सा भी फील होता है। कोई बोल देता है ना ऐसे कि यार आप तो पढ़े लिखे लग रहे हो और आप भी ये कोई गाड़ी चलाने की जगह है। वो लोग निकाल के ले जाते हैं, वो अलग बात है, मगर रूल इज़ रूल यार, वो जगह चलाने के लिए नहीं है गाड़ी। देखो इसकी वजह से लग रहा है ट्रैफिक यहाँ पे। ट्रैफिक में हिमालयन को मैनोवर करना इजी है यार, और मेरे को तो इतना हीट भी फील नहीं हो रहा। आराम से जो इसकी अपराइट पोजीशन है उस पर आराम से आपकी कटिंग वगैरह हो जाती है। चलो जी, ट्रैफिक से लड़ झगड़ के हम फाइनली पहुंच ही गए और ये रहा राधे गोविंदा ओखला। श्री राधे गोविंदा ओखला शोरूम है जो रॉयल इनफील्ड का। थोड़ा सा आगे जाके इनका सर्विस सेंटर है। अभी ये जो अगली लेन है यहाँ पे है सर्विस सेंटर और हमारा टाइम से नंबर लग ही जाएगा क्योंकि 9:40। नॉट बैड यार, इतने घटिया ट्रैफिक में खाली 10 मिनट लेट हुआ हूँ मैं। और फिर भी टू बी वेरी ऑनेस्ट आज ट्रैफिक बहुत सही था, मतलब था तो बहुत बेकार, मगर फिर भी मैं जल्दी निकल आया साइड से। चलो जी, करण नहीं है, सर्विस है सेकंड। हमारी बाइक लगी है 8वें नंबर पे, थोड़ा सा लेट हो गया मगर चलो 12 साढ़े 12 तक मिल जाएगी क्योंकि मेजर कुछ काम नहीं है बाइक में, ऐसा कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। इंजन ऑयल भी चेंज नहीं होना, बाकी छोटी बहुत जो भी चीज़ें होंगी चेकअप्स होंगे वो सारे आपको बता दूंगा मैं। और देखते हैं बिल कितना है। बिल मेरे ख्याल से आज 1000 रुपये से भी कम आना है। बाकी भाई गर्मी बहुत हो चुकी है, अंदर चल के बैठते हैं आराम से। 15-20 मिनट वेट करने के बाद फाइनली अपनी हिमालयन की बारी आ गई और भैया लेके गए उसको अंदर।
सबसे पहला काम जो हुआ रैंप पे चढ़ने के बाद वो था चेन टाइट का। चेन थी थोड़ी सी लूज तो भैया ने चेन टाइट करी। उसके बाद बारी आई ब्रेक पैड्स की। ये हैं रियर ब्रेक पैड्स, काफ़ी सामान बचा आपको दिख रहा है और ये क्लीन हुए, उसके बाद लगा दिए। सेम हुआ अपने फ्रंट ब्रेक पैड्स के साथ, क्लीन हुए और वापस फिट। एयर फिल्टर क्लीन हुआ, उसके बाद एयर फिल्टर होता है टैंक के नीचे तो टैंक उतारना पड़ा। एयर फिल्टर क्लीन होके वापस से लग गया, बहुत ज़्यादा गंदा नहीं था। उसके बाद हैंडल बार के जो बोल्ट्स होते हैं उनमें रॉयल इनफील्ड थ्रेड लॉकर लगा रहा है ताकि बोल्ट्स लूज़ ना हो, और ये ग्रीन वाला थ्रेड लॉकर है ताकि बोल्ट्स को आप री ओपन कर सकें, और ये टाइट होंगे एसओपी के थ्रू द टॉर्क रेंच, ये आप ध्यान रखिएगा। थोड़ा सा एडजस्टमेंट था शिम में, वो हुआ। एक शिम हमारा थोड़ा सा आउट था, ये हो रहा है शिम का मेजरमेंट के बाद अगर कोई शिम आउट होता है तो उसको रिप्लेस कर दिया जाता है, और बाइक में इसके अलावा कोई काम नहीं था। ये है शिम, आप देख सकते हैं। अब आई बारी वॉश की, तो छोटी सी सर्विस थी, बहुत ज़्यादा काम नहीं था। तो सेकंड सर्विस हमारी कंप्लीट हुई, मैं निकल चुका हूँ वहाँ से। मेरे को लग रहा था यार 12:30-1 बजे तक निकलना हुआ, मगर निकलते निकलते बज गए 4, क्योंकि थोड़ा सा एक काम था वो अटक गया था। बाकी सर्विस सेकंड हो चुकी है और सर्विस का कॉस्ट जो है ना वो इतना मतलब मिनिमल आया है कि क्या बताऊँ। मतलब इतने में तो क्या ही होता है यार, कुछ भी नहीं होता। 200 रुपये मात्र, और 200 रुपये भी किस चीज़ के लगे हैं? चेन क्लीन और लूप के। हालांकि चेन क्लीन और लूप है ना मैं अक्सर अपने आप करता हूँ, अगर मैं मतलब वो भी हटवा देता ना तो ज़ीरो में होता। ऑब्वियसली फ्री सर्विस है, तो यही सारी चीज़ें हैं यार। अगर मैं कॉस्ट ऑफ मेंटेनेंस लेके चलूँ ना तो बहुत ही कम है, तभी कहते हैं कि दिस बाइक ऑल न्यू हिमालयन 450 इज़ वर्थ एवरी पेनी, क्योंकि यार इसको मेंटेन करना भी उतना ही आसान है मेरे हिसाब से यार। इस प्राइस सेगमेंट में दिस बाइक इज़ वर्थ एवरी पेनी, क्योंकि आप सर्विस कॉस्ट देखो ना, सर्विस कॉस्ट, मेंटेनेंस कॉस्ट इतना कम है बाइक का, और जो रनिंग कॉस्ट है वो भी। तो जब चीज़ें आपकी पॉकेट पे जोर नहीं देती ना तो आप खुश रहते हो उस मशीन से, सच बता रहा हूँ। तो यार जहाँ तक बात रही ना मेंटेनेंस की, तो आफ्टर ऑल इट्स अ मशीन, और जब कोई मशीन चलती है तो उसमें थोड़ी बहुत चीज़ें चलती रहती हैं। ऐसे ही हमारी बॉडी भी है यार, हमारी बॉडी भी एकदम परफेक्ट तो नहीं है ना। कभी हमारे सर में दर्द होता है, कभी हमें ज़ुकाम होता है, कभी बुखार होता है, दवाई लेते हैं ठीक हो जाता है ना। या हम ऐसे बोल देते हैं यार मेरे को तो आज ज़ुकाम हो गया, मैं तो बेकार आदमी हूँ यार, मैं तो मतलब ख़त्म ही हो जाता हूँ, ऊपर वाले ने मुझे बेकार पीस बनाया। ऐसा तो नहीं होता ना। तो सेम गोज़ विद द मशीन्स एज वेल। मशीन है, कोई ना कोई ट्विक, कोई ना कोई प्रॉब्लम या कुछ ना कोई शॉर्टकमिंग चलती रहती है, क्योंकि रनिंग चीज़ है यार। रनिंग चीज़ होगी, जैसे कहते हैं ना चलती का नाम गाड़ी, तो गाड़ी जब चलती है ना तो उसके पार्ट्स भी घिसते हैं, कुछ ना कुछ मेंटेनेंस भी आता है, करा लो जाके। मैं अभी सेकंड सर्विस करा के आया हूँ, मज़ेदार एकदम। बाइक एकदम स्मूथ हो चुकी है सेकंड सर्विस के बाद। पहले ही इतनी स्मूथ थी, अब और ज़्यादा स्मूथ हो गई है। 5500 किलोमीटर्स अप्रॉक्सीमेटली क्लॉक हो चुके हैं इस पर, और बाकी अपनी ट्रिप एकदम राउंड द कॉर्नर पड़ी है। कहाँ की ट्रिप है, क्या चीज़ें हैं, ये आपको थोड़े दिन में बताऊँगा। अभी हम जल्दी से घर पहुँचते हैं और पूरी सर्विस की आपको एक समरी देता हूँ। भाई साहब शाम का टाइम हो गया है, सूरज देवता ढल चुके हैं, और ये मौसम देख लो यार। और इस मौसम में एकदम नई चमकी हुई ऑल न्यू हिमालयन हार्ले ब्लैक, यार क्या कलर लगता है यार, ये टोटली ऑसम, मज़ा आ गया। तो हम पहुंच चुके हैं भाई साहब घर, और 5500 किलोमीटर 5500 किलोमीटर्स हमारी ऑल न्यू हिमालयन चल चुकी है। पीछे खड़ी है एकदम वॉश के बाद, एकदम जैसी नई लग रही है। और जो थोड़ी सी शिम्स की एडजस्टमेंट हुई उसके बाद तो बिल्कुल जो साउंड है एकदम ऐसी हो गई जैसी एकदम नई आई थी। तो बहुत ही मज़ा आ रहा है अब तो चलाने में, मतलब एकदम स्मूथ हो गई है। पहले भी बाइक स्मूथ चल रही थी, एज सच शिम्स की मेरे को कोई बहुत ज़्यादा नॉइज़ नहीं थी, मगर मैं जब वहाँ पे गया तो थोड़ा सा लगा कि हाँ एक बार चेक करा लेते हैं। फिर जो मैकेनिक भैया थे उन्होंने भी चेक करा, उन्होंने कहा ठीक है हम एक बार खोल के चेक कर लेते हैं। सिर्फ जो ऊपर की कैप होती है वो कैप खुलती है, बस हेड नहीं खुलता, सिर्फ कैप खुलती है। उसमें शिम्स होते हैं, उनको मेजर करके देखा जाता है। अगर कोई शिम आउट है तो उसको चेंज कर देते हैं। तो एक शिम हमारा आउट था, उसको थोड़ा सा, वो भी बहुत कुछ पॉइंट्स आउट था, चल जाता काम, मगर भैया ने बोला इसको हम चेंज कर देते हैं, तो वो चेंज हो गया। बाकी जो ब्रेक पैड थे फ्रंट और रियर वो क्लीन हुए, चेन एडजस्ट हुई, एयर फिल्टर क्लीन हुआ, एंड वी आर डन फॉर द डे। तो नई बाइक
नई बाइक बोल रहा हूँ यार, नई राइड के लिए हमारी बाइक ऑलरेडी तैयार है, हम तैयार हैं। कहाँ निकलेंगे, 2-3 दिन में निकलते हैं, आपको बता दूंगा फिर। और भाइयों एक चीज़ है यार, अगर वीडियोस आपको पसंद आते हैं तो भाइयों सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करने में कैसी शर्म भाई, क्योंकि आप जितना वीडियो को लाइक करते हो यूट्यूब उतना और पुश करता है। हाँ, सर्विस कॉस्ट तो बता दूँ 200 रुपये खाली, वो भी चेन क्लीन लूप के। भाई फ्री सर्विस होती है, देखो कुछ लेबर कॉस्ट नहीं है, ऑयल चेंज नहीं है, तो इतना ही लगेगा। और अगर मैं वो भी खुद से करता ना तो वो भी ना लगता, ठीक है। तो भाई बहुत टेंशन फ्री हो चुका हूँ। सेकंड सर्विस पेंडिंग थी 2-3 दिन से, और सबसे बढ़िया यार मतलब पॉकेट पे आप क्या लोगे, 200 रुपये में सर्विस हो रही है ठीक है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। जल्दी से मिलता हूँ किसी नए वीडियो में। टिल देन यू गाइस टेक केयर, हैव अ नाइस डे एंड बाय बाय।